I already prepped my skin for makeup. Then I'm using your NY Bay makeup primer, which is very good and affordable at the same time. You just need a little amount of this. मैंने इसे लेकर फिंगर की हेल्प से थोड़ा सा रब करके पूरी फेस पे स्प्रेड करा है. ये पोर्स को काफ़ी अच्छे से ब्लर आउट कर देगा एंड मेकअप के लिए एक स्मूसा बेस क्रिएट करेगा. देन यहाँ पर मैं कलर करेक्ट के लिए यूज़ कर रही हूँ पर्पल का कलर करेक्टिंग पैलेट, जो मुझे 50% ऑफ में मिला था. अभी भी ऑफर चल रही है, अगर आपको ये लेना है देन गो एंड अपनी स्किन प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंग आप कोई सा भी कलर करेक्टर पैलेट ले सकते हो. सो मैंने एक मेरी स्किन टोन से मिलता जुलता मैंने एक शेड लिया है एंड उसी को मैंने अपने अंडर आई एरिया को थोड़ा सा कलर करेक्ट करा है एंड माउथ एरिया को. देन फाउंडेशन के लिए मैंने लिया था लैक्मे का 925 प्राइमर मैट फाउंडेशन. उसे थोड़ा सा ग्लोई बनाने के लिए मैंने ऐड करा है गुड वाइब्स का आलमंड फेशियल ऑयल. सो अच्छे से मैं उसे ब्लेंड करूँगी विद अ डैम ब्यूटी ब्लेंडर. दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्लेंड योर फाउंडेशन प्रॉपरली, क्योंकि फाउंडेशन से हम बेस क्रिएट करते हैं. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू ब्लेंड योर फाउंडेशन प्रॉपरली एंड फ्लॉलेसली. सो देन यहाँ पर मैं क्रीम ब्लश ऐड कर रही हूँ क्योंकि वो बहुत ही नेचुरल लगती है एंड एट द सेम टाइम वो ग्लॉसी भी लगती है. सो मैंने लिया था शुगर का पिंक स्टिक ब्लश. बहुत अच्छा ग्लो देता है, एक नेचुरल सा पिंक लुक देता है, लाइक अ विद इन काइंड ऑफ ग्लो. सो देन मैंने उसे भी ब्लेंड कर लिया है विद माई ब्यूटी ब्लेंडर. देन सेम कलर करेक्टर पैलेट से मैंने एक शेड लेकर अपनी आईलिड पे अप्लाई करके उसे सेट कर लिया है विद पर्पल कॉम्पैक्ट एंड उसी कॉम्पैक्ट की हेल्प से मैंने पूरी फेस को सेट कर लिया है एंड नेक को भी. बहुत ही लाइटली मैंने सेट करा है क्योंकि दिस इज़ वेरी मिनिमम ग्लोई मेकअप लुक दस वाई. सो देन यहाँ पर मैंने हाईलाइटर लिया है फ्रॉम वेट एंड वाइल्ड मेगा ग्लो हाईलाइटिंग पाउडर. इसी को मैंने अपनी फेस की हाइएस्ट पॉइंट्स पर अप्लाई करा है, लाइक माई चेक बोन, ब्रिज ऑफ द नोज, टिप ऑफ द नोज, क्यूपिड बो, फोरहेड, ब्रा बोन एंड चिन. देन मैंने अगेन उसे ब्लेंड कर लिया है हाईलाइटर को ताकि सारा कुछ मर्ज हो जाए एंड फेस एकदम ग्लोई एंड नेचुरल लगे. सो देन फॉर लिपस्टिक आई हैव टू चॉइसेस हियर, बोथ आर फ्रॉम नाइका. सो मैंने मधु शेड लिया है, मेरे पास दो शेड था, कोको एंड मधु. सो मैंने मधु शेड लिया है, उसी से मैंने अपने लिप्स को फिल कर लिया है एंड दैट्स ब्यूटिफुल रेड शेड. सो यहाँ पर आईब्रो के लिए मैंने लिया है मिस क्लियर का आईब्रो पेंसिल, उसी से मैं नेचुरली अपने आईब्रोज को फिल कर लूँगी, नॉट टू मच हैवी एंड नॉट टू मच लाइट, जस्ट मीडियम. सो देन मैं एक आईब्रो ब्रश की हेल्प से उसे कॉम कर लूँगी ताकि वो मैनेजेबल लगे एंड जो भी प्रोडक्ट मैंने अप्लाई करा था वो स्प्रेड हो जाए एंड आईब्रो एकदम नेचुरल लगे. सो आई मेकअप इज़ गोइंग टू बी वेरी सिंपल एंड वेरी वॉर्म. फॉर दैट आई एम यूजिंग हियर ELF बाइट साइज मिनी आई शेडो पैलेट, विच इज़ माई करेंट फेवरेट आई शेडो पैलेट. सो उसमें से मैंने ये वॉर्म शेड लेकर पूरी आईलिड पर अप्लाई करा है एंड एज यू कैन सी एक वॉर्म लुक आ गया है लुक पे. सो देन मैंने नायका रॉक द लाइन काजल लिया है, उसे मैंने थोड़ा सा अप्लाई करा है अपनी अपर वाटर लाइन पे एंड देन मैंने लोअर वाटर लाइन पे उसे अप्लाई करके लोअर लैश लाइन के क्लोज क्लोज मैंने उसे अप्लाई करा है एंड देन मैं उसे स्मर्श कर लूँगी. काजल को स्मर्श करने के बाद मैंने वही वॉर्म शेड लिया था विद अ फ्लफी ब्रश, उसे मैंने वही काजल के साथ मिक्स करके उसे ब्लेंड कर लिया है. देन फॉर मस्कारा यहाँ पर मैंने लिया था कर्ल एंड स्वेल मस्कारा फ्रॉम बेला वोस्ट्रे. दिस मस्कारा इज सो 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 गुड, जस्ट ग्रैब इट, क्योंकि ये लैशेस को एक वॉल्यूम दे देता है, एक लेंथ ऐड कर देता है, एक फॉल्स इसका इफेक्ट देता है. दैट्स व्हाई सो यहाँ पर मैं इसे अप्लाई कर लूँगी. इट्स अ नेचुरल मिनिमम मेकअप लुक, दैट्स व्हाई आई एम नॉट गोइंग टू ऐड एनी फॉल्सीज. सो अच्छे से मैं अपनी अपर एंड लोअर लैशेस को कोट कर लूँगी. देन मैं हाईलाइट कर लूँगी अपनी आईज के इनर कॉर्नर को सेम मेगा ग्लो हाईलाइटिंग पैलेट से एंड हियर इज़ माई फाइनल फिनिश लुक. मैंने बिंदी ऐड करा हुआ है
हूप ईयरिंग ऐड किया हुआ है। सो दिस इज़ माई लुक फॉर गणेश चतुर्थी। दिस इज़ वेरी मिनिमम एंड नेचुरल लुकिंग मेकअप लुक, ग्लोई मेकअप लुक। होप यू लाइक दिस वन। अगर पसंद आया है देन लाइक कमेंट शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर देना। सो सी यू सून विद माई नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो। टिल देन टेक केयर एंड बाय।